बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स वेलकम टू हमारे चैनल ProPakJob.com। व्यूअर्स आज की इस वीडियो में आपको बताने जा रहा हूँ इंटेलिजेंस ब्यूरो आईबी में ओएम की जो भर्तियाँ हैं इस पर जो आप लोग की क्या रिक्वायरमेंट्स हैं, आप लोगों ने कैसे भर्ती होना, भर्ती होने के तमाम मराइल बताऊँगा। क्या रिक्वायरमेंट्स से मुराद आप लोग के का जो तलीम है वो कितनी होगी, एजुकेशन कितनी होगी, और इसमें आप लोग का जो अपना टेस्ट होगा वो कौन कौन सा होगा, भर्ती के मराइल कौन कौन से हैं, और इसमें आप लोग का जो प्रैक्टिकल टेस्ट है वो कौन कौन सा होगा, इसमें आप लोग की हाइट वगैरह या रनिंग वगैरह होगी या नहीं होगी, कितनी चाहिए होगी, सब कुछ आज के इस वीडियो में आपको बताने जा रहा हूँ। तो व्यूअर्स वीडियो को एंड तक लाजमी देख लीजिएगा ताकि आप लोग को तमाम बातों की समझ आ जाए। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से एक छोटी दरख्वास्त कि अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें ताकि मज़ीद आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको वक्त पर मिल जाए। और व्यूअर्स वीडियो को स्टार्ट में आपको मैं बता दूं कि अगर आप लोगों ने हमारे फेसबुक और व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन करना तो उसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप लोग जाकर अपना फेसबुक और व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिएगा। अभी हम बात करते हैं इंटेलिजेंस ब्यूरो ओ एम की क्या डिटेल्स है। तो IB-OM-7 की अगर हम बात करें तो इसमें एजुकेशन कितनी होती है जी। एजुकेशन आपकी मैट्रिक होनी चाहिए और साथ में आप लोग का कंप्यूटर कोर्स होना चाहिए और 25 वर्ड पर मिनट आपकी टाइपिंग होनी चाहिए। ठीक है, समझ आ गई। आप लोग का जो तलीम है वो आप लोग का जो है वो मैट्रिक होनी चाहिए। उसके बाद उम्र आप लोग की 18 से 30 साल होनी चाहिए। 18 से 30 साल होगी तो आप लोग इसके लिए अहल होंगे। कद कितना होगा, कद कोई रिक्वायर नहीं होता, ओएम का कद नहीं रिक्वायर होता। छाती भी ओएम में रिक्वायर नहीं होती, दौड़ भी ओएम में नहीं होती। ठीक है, तो इसमें फ़िज़िकल टेस्ट होता है या नहीं होता। तो व्यूअर्स फ़िज़िकल टेस्ट नहीं होता लेकिन प्रैक्टिकल टेस्ट होता है, वो आपके कंप्यूटर पर होता है। और आप लोग को जो 25 वर्ड पर मिनट है इसमें आप लोग की स्पीड होनी चाहिए। क्लियर। तो व्यूअर्स अभी मैं आपको बता देता हूँ कि आप लोगों ने इसके भर्ती के मराहल क्या है और कैसे भर्ती होना। तो व्यूअर्स सबसे पहले आप लोगों ने इस पर अप्लाई करना होगा। जैसे जॉब अनाउंस होती है तो आप लोगों ने अप्लाई करना होता है। ज़्यादातर अप्लाई इसका ऑनलाइन होता है। जैसे आप इस पर ऑनलाइन अप्लाई कर लेंगे उसके बाद आपके डॉक्यूमेंट्स की ये स्क्रूटनी करते हैं। स्क्रूटनी करने के बाद आप लोग को जो है वो रिटन टेस्ट के लिए बुलाया जाता है। ठीक है व्यूअर्स, जो लोग रिटन टेस्ट में बुलाया जाता है, रिटन टेस्ट के रोल नंबर स्लिप जारी की जाती है, आप लोग का रिटन टेस्ट लिया जाता है। रिटन टेस्ट लेने के बाद जो लोग रिटन टेस्ट पास कर लेते हैं फिर उन लोग को बुलाते हैं जी फिर प्रैक्टिकल टेस्ट के लिए। प्रैक्टिकल टेस्ट में ये होता है कि आप लोग का टाइपिंग टेस्ट लिया जाता है जो कि आपका पर मिनट 25 वर्ड पर मिनट होनी चाहिए आपकी टाइपिंग स्पीड। ठीक है, फिर जो लोग टाइपिंग टेस्ट पास कर लेते हैं फिर उन लोग को इंटरव्यू के लिए बुलाया जाता है। ठीक है, इंटरव्यू में लोग अगर आप लोग पास हो जाते तो आप लोग आईबी में एज OM-7 भर्ती हो जाते हो, सिलेक्ट हो जाते हैं। उसके बाद आपका ऑफ़र लेटर दिए जाते हैं, आप लोग को फाइनल मेडिकल करवाया जाता है। तो व्यूअर्स ये है आईबी में इंटेलिजेंस ब्यूरो में OM-7 होने भर्ती होने का मुकम्मल तरीका, क्या क्या रिक्वायरमेंट्स हैं वो भी आपको बता दिया। होप सो की वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो के लास्ट में एक बात कह दूँ कि अगर आप किसी भी जॉब की तैयारी के लिए ऑनलाइन क्लासेस लेना चाहते हो तो उसके लिए आप हमसे व्हाट्सएप पर रब्ता कर सकते हो। नंबर आपको स्क्रीन पर या नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। लास्ट में फिर कह दूँ कि आप हमारे व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप को ज्वाइन करना चाहते हो तो उसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। मज़ीद इस तरह की जो अपडेट के लिए आप हमारे चैनल के साथ जुड़े रहें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक दो इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।